नमस्कार, इंडिया टीवी देख रहे हैं आप और आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ में हुसैन रिजवी। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। हम सब की जिंदगी में ज्योत्सना कोई ना कोई ऐसा जरूर होता है जो खर्राटे लेता है। हुसैन, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा ज्योत्सना, आप भी किसी ना किसी को जरूर जानती होंगी जो खुद तो चैन की नींद सोते हैं लेकिन उनके खर्राटों की वजह से दूसरों की नींद जरूर उड़ जाती है। जरूर हुसैन, और हम सबके घर में एक शख्स तो ऐसा जरूर होता है जिसके खर्राटे इतनी तेज होते हैं कि घर वाले उन्हें रिकॉर्ड भी करते हैं। बिल्कुल ज्योत्सना, एक ऐसा ही खर्राटा रिकॉर्ड भी हुआ और वायरल भी हो गया। ये खर्राटे हैं एक मौलवी साहब के जो अजान के वक्त सो गए और उनके खर्राटे फिर पूरे इलाके में सुने। वैसे हुसैन, ये तो रही मजाक की बात, लेकिन खर्राटे को हल्के में नहीं लेना चाहिए। लोग समझते हैं कि खर्राटे गहरी नींद में होने के कारण आते हैं, जबकि खर्राटे आना शरीर में किसी ना किसी बीमारी का सिग्नल है। खर्राटे आने की कई वजह हो सकती हैं और इसकी सबसे पहली वजह है मोटापा, नाक और गले की मसल्स का कमजोर हो जाना, स्मोकिंग, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, लंग्स में प्रॉपर ऑक्सीजन का ना पहुंच पाना और साइनस की प्रॉब्लम। ये सारी वजह हो सकती हैं जिससे खर्राटे आ सकते हैं। और खर्राटे की वजह से स्लीप एप्निया जैसी बीमारी तो हो सकती है, शुगर, बीपी, कोलेस्ट्रॉल भी इम्बैलेंस हो सकता है और कई मामलों में ब्रेन स्ट्रोक तक की नौबत आ जाती है। आपको बता दें कि देश का हर चौथा शख्स खर्राटे लेता है। और रात में सोएंगे तभी तो सुबह उठ करके इंडिया टीवी देख पाएंगे, योग कर पाएंगे, इसलिए सोना ज़रूरी है। लेकिन खर्राटे से कैसे बचा जाएगा, इसका इलाज हम आज ज़रूर बताएंगे। लोगों को लगता है कि खर्राटे को कम किया जा सकता है, ख़त्म नहीं किया जा सकता, जबकि योग के ज़रिए इसे आसानी से ख़त्म किया जा सकता है। ये आपके लिए बहुत खुशी की बात होगी ये सुनना भी, क्योंकि आपके परिवार में जो खर्राटे लेता है उससे आप परेशान होंगे। और ये कैसे ख़त्म होगा ये बताने के लिए स्वामी रामदेव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वामी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। स्वामी जी प्रणाम। आपको भी, ये जितने मेरे आस पड़ोस में बैठे हुए थे थोड़े से लाए, करीब 100 लोग यहाँ भर्ती हैं खर्राटे। बाद मैंने आज पहली बार पूछा कितनों को खर्राटे आते हैं, तो जो आप मजाक में बता रहे थे, अम्मा तेरे खर्राटे कहाँ तक सुनते थे? मेरे खर्राटे मेरे पूरे घर में, पूरे फ्लैट में गूंजते हैं। पूरे फ्लैट में माने जरा सा गेट अगर हल्का सा भी खुला रह जाए तो, और वरना बच्चे लोग जानबूझ के मेरा मजाक उड़ाने के लिए मेरे गेट के बाहर बैठ के और ना वो खड़े होके सुनते रहते हैं खर्राटे और हंसते रहते हैं। मैं बैठे बैठे भी एक्चुअल बात करती हूँ या फिर कीर्तन वगैरह में सत्संगत में जाती हूँ तो वहाँ मुझे वही खर्राटे लेने एकदम सब आसपास से मेरे को नगर फाड़ फाड़ के देखते वो इलाज के, अरे आप सो गए क्या? डॉक्टर ने मेरे को ऑपरेशन बताया। क्यों नहीं करवाए? मेरे एक तो ना वो टीचर थी बच्चे की, तो उन्होंने बताया कि उनकी बेटी का डॉक्टर ने, उनके बेटे का डॉक्टर ने बताया था, तो उन्होंने उसका ऑपरेशन कराया, वो कोमा में ही चला गया बच्चा। ऑपरेशन कराया, कोमा में चला गया, डर गई और उसने करवाए नहीं। इसके तो पोते इसके पास में नहीं सोते। क्यों नहीं सोते? मेरे पोते पोती इसलिए नहीं सोते कि रात को मुझे खर्राटे बहुत जोर के आते हैं, कहते हैं दादू के पास नहीं सोना। ये और ये तो खर्राटे कैसे मारता है रात को? आज हास्य योग भी होने वाला है शुरू से आखिर तक। ये सच्ची तरह जोर से मारता है खर्राटे, और ये इसका इलाज है। अच्छा स्वामी जी, सारे सिंहासन करो। स्वामी जी, जिब्बा बाहर निकाल के ऐसे 11 बार करना, 11 बार ऐसे करना। शुरू में तो लगेगा कुछ लोग डर जाएंगे, ये हो क्या रहा है, लेकिन फिर गले की थोड़ी मसाज कर लेना और ऊंचाई तो करना ही, वो बताएंगे। और आज मैं स्पेशल थेरेपी के साथ शुरुआत कर रहा हूं। देखो जी, ये है बहेड़ा, ये है बबूल छाल, ये है हल्दी, ये है अदरक, ये है प्याज और ये लहसुन। इसका पेस्ट बना हुआ सबका। और ये एलोवेरा, एलोवेरा को ऐसे दोनों तरफ से ऐसे इसको ऐसे काट लेते हैं और काट करके दोनों तरफ से एलोवेरा को ऐसे, और इसको फिर ऐसे, ये जो है इसको ऐसे बीच में से ऐसे, ये जो इसका पल्प है ना,
इसको आराम से घर में निकाल सकते हैं कोई भी जो है। इसको इस तरह से इसको ऐसे काटा, ऐसे ऐसे काटा और इसमें से ऐसे ये पल्प निकलता है, ऐसे ये आराम से निकल जाता है। अब इस पल्प को लेकर के और ये हमने इसको थोड़ा सा मिक्सी में ग्राइंड पे कर लिया था। अब ये सारी चीज़ें ले लें, एक व्यक्ति के लिए एक एक चम्मच ये सारी चीज़ें ले ली, एक एक चम्मच ये सारी चीज़ें ले ली, एक चम्मच लहसुन, एक चम्मच प्याज, एक चम्मच अदरक, एक चम्मच हल्दी और इसमें फिर एक चम्मच ये बबूल की छाल, ये बबूल की छाल, इसके तो गरारे भी बबूल की छाल के और इसके बहेड़ा के, बबूल की छाल और बहेड़ा के गरारे भी बताएंगे अभी। और फिर इसमें जितना फिर ज़रूरत है उतना फिर इसके अंदर ये मिला दिया, ये एलोवेरा, एलोवेरा मिला देंगे, जितनी ज़रूरत है उतना एलोवेरा मिला दिया और ये इसका पेस्ट तैयार हो गया। और ये जो पेस्ट है, अब ये बहन जी भी बहुत खर्राटे लेती है। बहुत खर्राटे लेते हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम सुषमा है और मैं फरीदाबाद से आई हूँ। और आपके पति? वो इधर बैठा है, वो भी खर्राटे लेता है। खर्राटे पति- परेशान दोनों में कंपटीशन रहता है। और लेट जाओ अभी आप। अब देखो जो है ये लगा दो भाई। अब इसको गले में एक लेप लगा करके फिर उसको पट्टी से बांध देंगे। तो ये एक थेरापी है, ये गले में लगा दिया ऐसे आराम अच्छा से स्वामी लगा जी, देंगे। चिपका दो इसको अच्छे से, चिपका करके धीरे, हाँ जी, और फिर पट्टी लगा देंगे और पट्टी लगा करके फिर प्राणायाम करवाएंगे। पूरा अच्छे से लगाओ बेटा, तुम तो ऐसे औपचारिकता से कर रहे हो। पूरा करीब आधा इंच मोटा लगाओ। हाँ स्वामी जी, खर्राटे को हम सब लोग ऐसे अक्सर, ये इसको लगा करके, स्वामी जी आप मेरी आवाज सुन पा जी। रहे हैं? हाँ सुन पा रहा हूँ। स्वामी जी, खर्राटे को हम लोग अक्सर मजाक में लेते हैं, लेकिन कई बार ये बीमारियों का सिग्नल भी होता है। तो क्या वाकई इसे गंभीरता से लेने की जरूरत है? और कितने वक्त में, जो यौगिक उपाय आप आज बताने जा रहे हैं, हम कितने वक्त में खर्राटे को पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं? एक सप्ताह के अंदर खर्राटे 99% लोगों के दूर होंगे आज की क्लास से, एक सप्ताह के अंदर। और उसके लिए सबसे पहले मैं 5 ऐसे उपाय बता देता हूं जो सब कर सकते हैं। सबसे पहले हमने सिंहासन किया, ये। दूसरा, इसमें उज्जाई, रामबाण काम करता है ऐसे। अब लपेट लगाओ। अब ये इतना पूरा भर गया इसका गला, ये अब इसको लपेट लगाएंगे, है ना। इतना भरने के बाद में ये फिर लपेट लगा देंगे इसके ऊपर। और ये उज्जाई प्राणायाम, ये 11 बार करना है, 11 बार सुबह शाम। भरने में 5 से 7 सेकेंड लगेंगे, रोकने में 10 से 20 सेकेंड और छोड़ने में 5 सेकेंड। देखो ऐसे पूरा ठीक तरीके से सीखें। हाँ, फिर बैठ जाओ बहन आराम से, धीरे से। अच्छा स्वामी जी, अक्सर ये कहते हैं लोग कि खर्राटा अगर किसी को आ रहा है तो वो बहुत अच्छी नींद सो रहा है। तो क्या खर्राटा आना एक अच्छी नींद की निशानी है? कतई नहीं है। खर्राटा आना खराब नींद का लक्षण है। जिसको खर्राटे आते हैं उसमें 3 बड़े कारण हैं। एक तो कफ प्रकृति होती है, दूसरे मोटे होते हैं। हमारी बहन जी भी थोड़ी सी मोटी है, थोड़ी सी अच्छी मोटी है, ये भी भाई मोटा है, या जितने भी बैठे में ज्यादातर मोटे, एक एक्सेप्शन को छोड़ के। इस छोटे बच्चे को भी प्रॉब्लम हो, एक अलग बात है। कफ के कारण से, मोटापा के कारण से, और कफ और मोटापा के साथ साथ हमारे गल ग्रंथियों की ट्यूनिंग ठीक नहीं होती है, मसल्स की ट्यूनिंग ठीक नहीं होती है, इसके कारण से खर्राटे आते हैं।